हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोग का यूट्यूब चैनल मेडिसिन नॉलेज फास्ट पर। तो आज हम बात करने वाले हैं म्यूसी DF टैबलेट के बारे में। इसके क्या क्या फ़ायदे हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट और डोज के बारे में जानेंगे। इससे पहले आप लोग चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को कर दीजिए लाइक। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं म्यूसी DF टैबलेट के बारे में। सबसे पहले म्यूसी DF टैबलेट की कंपनी की बात करें तो सीज्यूल कंपनी ने बनाया है। इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसका कंपोजिशन दिया गया है एसिब्रोफाइलिन 200 mg, मोन्टेलुकास्ट 10 mg एंड फेक्सोफेनाडिन 120 mg। अब बात करते हैं कौन सी बीमारी में म्यूसी DF टैबलेट का उपयोग किया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, म्यूसी DF टैबलेट का उपयोग COPD के पेशेंट के इलाज में किया जाता है। COPD का मतलब होता है क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पुल्मोनरी डिजीज। यह एक फेफड़ा से रिलेटेड बीमारी होती है जिसको ठीक करने के लिए इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। अगर किसी पेशेंट को सूखी खांसी हो गया हो, बलगम बाहर नहीं निकलता हो, जिससे पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत होता हो, छाती में जकड़न महसूस होता हो, सांस फूलता हो और साथ ही सांस लेने में घरघराहट हो, तो इन सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए म्यूसी DF टैबलेट का उपयोग किया जाता है। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें, अगर कोई पेशेंट म्यूसी DF टैबलेट खा रहा हो और टैबलेट खाने के बाद पेशेंट को उल्टी होता हो, पेट में दर्द होता हो, कब्ज बनता हो, डायरिया हो और ब्लड में WBC की संख्या बढ़ने लगे, तो इस टैबलेट को बंद करके डॉक्टर से तुरंत सलाह लें। इसके डोज की बात करें तो एक टैबलेट रात को खाना खाने के बाद दिया जाता है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।